आप देख रहे हैं कोटोनी जी से मौजूद हूँ। पनियारा थाना जनपद महाराजगंज पड़ता है। और आपको जो फ्रेम में दिखाई दे रही मनीषा जी हैं, पहले वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बनाती थी। अब इस समय भोजपुरी इंडस्ट्रीज में भी ये कदम अपना रख चुकी हैं। ताकि हम इनके संघर्ष और सफ़र और भोजपुरी इंडस्ट्रीज और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इनकी दृष्टि से कैसा प्लेटफॉर्म है जानने का प्रयास करेंगे। कोटोनी चैनल में स्वागत है। मैं कोटो न्यूज के आप लोग को बहुत सारे प्यार दीजिए। इनके चैनल में आप सबको नमस्ते करती हूँ। हमारा नाम है निशा, रहने वाली महाराजगंज ज़िला के। आप लोग बहुत प्यार दिए, बहुत सपोर्ट किए हैं।